राजधानी रे बड़ धरणर कफ सिरप रेड भारतीय औषध नियंत्रण विभाग एसटीएफ एवं क्राइमब्रांच एक मिलित टीम फुलनखरा स्थित वीआरएल लॉजिस्टिक गोदाम रु कोडेन कफ सिरप रेक्सक्रॉन टी जबत करछथि। मजिस्ट्रेट एवं औषध नियंत्रण विभाग उपस्थिति रे एही चढ़ाऊ होईछि। प्राथमिक सूचना अनुसार ए बेआईन कफ सिरप राज्य बाहर आसुथिला। एहार बजार मूल्य लक्षाधिक टंका हेबो। कोडेन युक्त कफ सिरप अवैध भाव में निशा पाई व्यवहार हेउथवारु राज्य पुलिस एवं औषध नियंत्रण विभाग एहा विरोध रे कड़ा कार्यानुष्ठान ग्रहण करुछथि। तेज राजधानी में बड़ धरणर कफ सिरप रेड होईछि। वर्तमान समय पुड़ा पुड़ा बा पेटी पेटी कफ सिरप जबत होईछि। लक्षाधिक टंका मूल्यर एवं निशा कारबार पर यह व्यवहार होता। अधिक आलोचना करबा सोमनाथ आम प्रतिनिधि आम सह वर्तमान समय जोड़ी होइछथि। सोमनाथ, जो पुड़ा पुड़ा बा पेटी पेटी कफ सिरप मिलिछि निशा कारबार एहार व्यवहार करा जाउतला, या चेर को जाय लंबिछि, केमिति ए सब धरा पड़िला, कोन अधिक सूचना आपन पाखे रहिछि? देखो विजयलक्ष्मी, आम कि समय पूर्वर जो ये आसिक पहुँचलु आम जहाँ देखिलु आखि ताजुब होगला भली, कारण 8000 रु अधिक कफ सिरप 71 पेटी रे थिला एवं वर्तमान से सब गुड़ाक पैक हो सारे। ये देखो ये सब अखारे जिते देखुं ये सबुथ कफ सिरप अच्छी। आपड़ देखिए ये जो कफ सिरप अच्छी ये अहमदाबाद रु आसूला एवं रेक्सक्रॉन टी ये जो कफ सिरप एवं आर मूल्य रही पाखापाखि 158 टंका आर मूल्य रही। ये अहमदाबाद रु आसूला, भुवनेश्वर आसूला। ये जो वीआरएल लॉजिस्टिक अच्छी फुलनखरा रे ये सही आसूला एवं या परे ये बालेश्वर जाइथांता एवं एठी एसटीएफ एवं ड्रग्स कंट्रोल जो अच्छी से मिलित भाव चढ़ाऊ करुले। आपण देखिए ये पूरा जिते सब बैग अच्छी सबुथ ही कफ सिरप अच्छी। आम सहित अच्छा जी ड्रग्स कंट्रोलर अच्छा इन्स्पेक्टर अच्छा आम सहित सीधा आलोचना करवा। ये कौठू आसूला एवं ये कौन प्रकृत में ये निशा कारबार व्यवहार हुए कि कौन केमती कौन देखुं? यहाँ आम गोटे कोडिन कंटेनिंग कफ सिरपटा जोटा कि ड्रगटा गोटे मैन्युफैक्चर ड्रग से जेहेतु कोडिन गोटे नार्कोटिक्स रे आसूची आउटा मोस्टली मिसयूज होची यंग जनरेशन एवं जो मैंने ड्रग एब्यूज एडिक्टेड लोकों पाखे आईटा को आमर जो ड्रग पेडलर और स्मगलर मैंने अच्छा से मैंने मैन्युफैक्चर से जोगाजोग करके ह्यूज अमाउंट रे आनिकी से कोडिन टाको डाइवर्ट करके विभिन्न ओडिशार विभिन्न जगह चोरारे स्मगलिंग आकार बिक्री कर। ये एते आकार 8000 रु अधिक ये एते आकार आसिला एवं आम शुणुचु जहाँ अहमदाबाद रु आसूची ये प्रकृत में ये भुवनेश्वर आसूची, भुवनेश्वर बालेश्वर जाऊँगी। ये गोटे बड़ नेटवर्क काम कर। निश्चित भाव बड़ नेटवर्क ये विभिन्न बहुत बड़ नेटवर्क ऑल इंडिया रे चलती नेटवर्क यहाँ। किंतु आमे भी आमर जो क्राइम ब्रांच एसपी सर निर्देश रे आज जो रेड चलुची एटा फ्यूचर रे भी आमे प्रीवियसली आमे 27000 बोतल धरतिलु कटक भुवनेश्वर रे। वर्तमान भी एटा 8400 बोतल बहुत ह्यूज अमाउंट धराई। फ्यूचर रे भी आमे क्राइम ब्रांच आमर ड्रग्स डिपार्टमेंट एवं अदर एनसीएलए डिपार्टमेंट सहित मिसिकी ये सब धरण रेड बहुत जोरदार हम। कोडिन कफ सिरप आप देखिए कोडिन कफ सिरप प्रकृत में कौन ये कोडिन फॉस्फेट अच्छी जोटा कि आमर गोटे मॉर्फिन डेरिवेटिवटा जोटा गोटे कफ डिप्रेसेंट आमर सीएनएस डिप्रेसेंट हिसाब से काम करे। आईटा को जब आम बेसी मात्रा नबू एटा गोटे ड्रग हिसाब से ड्रग एब्यूज हिसाब से आमको माने जना पड़ो। ए बहुत साइड इफेक्ट अच्छी बट लोक मैंने निशा नेला बेले किसी जमी देखती तो से हिसाब से मैंने यूज कर। आम सहित एसटीएफ डीएसपी अच्छा आम सीधा सड़क सहित आलोचना करवा। सर ये जो कफ सिरप आज जबत है ये जो कफ सिरप जबत है आप केमती सुरक्षा मिलला केमती पाइले सर खबर? एटा आमर ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट रे गोटे रिपोर्ट आमको देइथिले जो रिपोर्ट रे आमर एसपी एसटीएफ आज आमर एसटीएफ केस नंबर 7/26 रेजिस्ट करी इन्वेस्टिगेशन कही। तो आमे आज आमर जो गवर्नमेंट विटनेसेस एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट आ ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट रे इंस्पेक्टर ड्रग कंट्रोलर ड्रग इंस्पेक्टर समस्त को आम गोटे जॉइंट रेड आम कलु। ये वीआरएल लॉजिस्टिक भितर थिबा आम देखिलु जे गोटे बल्क अमाउंट रे कोडाइन बेस्ट कोठू आसुथिला किए नउथिले तार किसी? हाँ, अद्यावधि आम पाइचु एटा अहमदाबाद रु आसी बोलिकी। तो तापरे आम क्या ये कनसाइनमेंटा क्या आसला कनसाइन किए
कौटी की डाइवर्ट हम एत अमाउंट रे कौटी की डाइवर्ट हम आउ किसी पेडलर मानकर ये कनस्पिरेसी अच्छी कि न अच्छी एगुड़ाक आम ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन आम पाइबू जहाँ कहते एसटीएफ डीएसपी जहाँ कहते वर्तमान समय रे किए एते संख्या रे कफ सिरप आणुथिले एवं ये कोउठी की जाउथला बालेश्वर केते कथा मजबूत जेतबे उठुची कुआडे कुआडे लंबी छी से ने वर्तमान खोलताड़ करा जिवो किंतु 8000 रो अधिक पेटी कफ सिरप जबत हेबा छोटिया घटना नुह एवं सोमनाथ जेमति आपण कहथले आखी खुशी हेगला जेतबे एते मात्रा रे आपण माने देखिले जे एठी कफ सिरप रहिछि। बहुत बहुत धन्यवाद तमाम सूचना पाई।